अगर किसी सिपाही ने किया होता जो तुमने किया, तो उसे अब तक शहर से बाहर निकाल दिया होता। लेकिन तुम्हारा मेरा खून एक है। मुझे मेरे फर्ज से हटा दे। बात सुनो मेरी, अपने फर्ज से भागने की कोशिश कर रहे हो, अपनी गलती के पीछे छुप गए। तैमूर, मैं तुम्हारे फर्ज से तुम्हें नहीं हटाऊंगा।